दोस्तों आज गोपी मंजुलिका से विवाह करके ऑटो से आ रहे होते हैं। तभी रास्ते में तारा सितारा बांस लेकर आ जाते हैं और ऑटो बांस में लड़ जाता है तो ऑटो की ऊपर की जतरी टूट जाती है। तो गोपी मंजुलिका पीछे देखकर आगे देखते हैं तो ऑटो नीचे खाई में घुस जाता है। तो झूले लाल ऑटो देखकर वहां से कूद पड़ते हैं और फिर गोपी ऑटो एक टीन में लड़ा देता है और टीन नीचे गिर जाती है। तो झूले लाल जल्दी से जाता है और ऑटो में दूल्हा दुल्हन को ढूंढने लगता है। इधर दूल्हा दुल्हन दूसरी तरफ से बाहर निकल जाते हैं और ऊपर जाकर लंबी सांस लेने लगते हैं। उधर से एक गाड़ी कीचड़ डालकर चली जाती है तो वह दोनों बहुत गुस्सा होकर वहां से एक गाड़ी की तरफ भागते हैं। मैं तेरी हर इच्छा पूरी कर दूंगा, बस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।